तनु बोलचन पार्क एति भल लागुचे पार्क के उठै गिरि ताकर घर के नै जेबे आपन मन को मोर जुहा मु देसी रन्हा चैनल के आपन मन को स्वागत करू छी मु आज उठे पार्क के आइछी आ ई पार्क रो नाम होछि सेंट्रल पार्क आ आम ई पार्क ता ई थर्मल पावर स्टेशन हेनो ई पार्क ता अछि एते झासुड़ा पाखे अछि कविवर राधानाथ राय लेखिचन सुंदर तृप्तिर अवसाद नहीं जिते देखुले नुआ लगू थाई इटा तो पूरा सत कथा जिते सुंदरता के जितकी देखले भी सब बेले नुआ लगुसी आउ खाली देखुता देखुता बाकी लगुसी देख मोर संगे तन्नु आसीचन पार्क के आउ पार्क विषय की तन्नु कहना कहते कह तन आज भाभी पार्क में आने के बाद मतलब मेरा मन इतना खुश हुआ है, बहुत अच्छा लगा। मतलब हर तरह का कलर का फूल यहाँ लगा हुआ है। मतलब इस दुनिया का लगता है कि ज़िंदगी में बस यही कुछ है, पार्क से निकलने का दिल ही नहीं कर रहा। इतना सुंदर सुंदर फूल दिख रहा है, बस दुनिया में और क्या है, दो दिन की ज़िंदगी है, हंसी खुशी गुजारना है। हर किसी से दो लफ्ज प्यार का बोलो, उसके बाद खुश रहो। मेरा दिन तो आज बहुत गार्डन गार्डन हो रहा है, गार्डन में आकर के एकदम हैप्पी माइंड, बिल्कुल फ्रेश माइंड से बस पार्क में घूमना है। सब कथा पार्क की आसला है, पार्क की थी अति सुंदर सुंदर फूल फुटी चाहिए जे मन दुख करके आसी से भी खुशी हो जा फूल मैंने देखिए बहुत सुंदर लगे। अभी बहुत दिन तो मन खुश अच्छे ना बहुत एकदम मन में लग रहा था, अच्छा नहीं लग रहा था माइंड एकदम बिल्कुल मेरा अच्छा नहीं लग रहा था। छत पर बैठे जैन को बोले बैठ के मतलब मुँह कांदू छिले मैं जानी छत में कांदू छिले अभी मैं तो मन खराब थी कहाँ लगे मन खराब तापर आम पार्क ने यहाँ बुलूल तन्नु संगे आमर गोटे फोन टे आसला मुई जे मत फोन करें ताकसंगे टिके बेल कथा लगली आमे पार्क थी बुलूचु आम फोन काटूचे आ घर के गले फोन करमी बोली कहली आने गोटे बढ़िया झूला टे अच्छे झूला गोटे तो ना दि तीन टा झूला अच्छे से झूलार झूलने भी बहुत बढ़िया लगसी आमे यहाँ तन्नु संगे दिल्ली थी झुल्लु आकर छोटे पुओ भी आसी से भी बसिकरी टिके बेल झुल्ला आ झुल्ले बहुत इति बहुत बढ़िया लगसी एतक पार्क के छोट छोट छुआ मैंने भी आएसन जे से मैंने एतक जोर झुलसन जे से मैंने पड़ी पुड़ा भी हेसन कहार आंठू गंठी फाटी फुटा भी जाएसी झगड़ा झुगड़ी भी लगिकी जाएसन छोट छोट छुआ मैंने इटा आम तो दिन बेले हेचु से छोट छोट छुआ मैंने संध्या बेले प्राय बहुत ताकर माँ मान संगे आएसन आतक बेले बहुत मजा लगसी से छुआ मैंने जेन आईसन इनर दृश्य देखा के बहुत बढ़िया लगसी संध्या बेलटा इटा आईन कम से कम कते चार के बजीचे आम आईचु टिके टिके खरा अच्छे आसुम उसुम लगिकी पार्कटा भी बहुत बढ़िया लगुचे इटा जेन मोर संगे आईचन इटा मुई कहूली जे आम पड़ोशी आन तनु बोलचन पार्क एत भल लगुचे पार्क के उठैकी घर के देखुन केते सुंदर सुंदर फूल मैंने फुटीचे केते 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 अलग अलग प्रकार रो कलर रो फगु कलर रो फूल लाल कलर रो फूल अच्छे धला कलर रो फूल अच्छे हल्दिया कलर रो फूल अच्छे फिका हल्दिया कलर रो फूल अच्छे ये सब फूल मैंने ताजा ताजा केते सुंदर दिशुचे ये फूल मैंने इमानकर केते सौभाग्य इमान केते सुंदर दिशुचन आउ भगवान सृष्टि भी आश्चर्य ये फूल मानक केते सुंदर करके तैयारी करचन इमाने इन गोटे जगार फुटीचन ये फूल मैंने हेले से मानकर जना नाइन जे से मैंने के किन जगह के जीवे किसी किसी फूल अच्छे जे से जगार सुखी रही जैसी
କିଛି କିଛି ଫୁଲ ଡଷ୍ଟବିନ୍କେ ଯାଇସି, କିଛି କିଛି ଫୁଲ ଶବ ସହିତ ମଶାଣିକେ ଯାଇସି, ଆଉ କିଛି କିଛି ଫୁଲ ସେମାନଙ୍କର ସୌଭାଗ୍ୟ ବଶତ ଭଗବାନଙ୍କର ମସ୍ତକଥି ଚଢ଼ସି। ଇ ଫୁଲ ମାନଙ୍କର କଥା ଯେନ୍ ମୁଇଁ ଏଛେନ୍ କହୁଛେ, ମୋତେ ଗୋଟେ କଥାଟି ସୋର ପଡ଼ିଗଲା, ଶୁଣୁନ୍। ଆର୍ ସେ କଥାଟା ମୁଇଁ ଏଛେନ୍ କହୁଛେ, ମଗଶିର ମାସର ବୁଧବାର ଦିନର କଥା ଏ ଯେ ମଗଶିର ମାସ ଗୁରୁବାର ଦିନ ଆମେମାନେ ମାତା ଲକ୍ଷ୍ମୀକେ ପୂଜା କରସୁଁ। ବେଲେ ଆମେ ଯେନ୍ ପୂଜା କରସୁଁ ବେଲେ ବୁଧବାର ଦିନ ଫୁଲ ସଂଗ୍ରହ କରବାକେ ପଡ଼ସି, ତ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ ମାନେ ବୁଧବାର ଦିନ ବହୁତ ମିଲ୍ସି। ଆର୍ ସେ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ ମାନେ ଆନିକିରି ଆମେମାନେ ରଖ୍ସୁଁ। ବେଲେ କାଣା ହେଇଛି କି ସେଦିନ ମଗଶିର ମାସର ବୁଧବାର ଥାଏ, ମୋର ବାପା ଘରର କଥା କହୁଛେ, ଯେ ମଗଶିର ମାସର ବୁଧବାର ଦିନ ଆମର ଘରେ ପୁରା ସେ ଏନ୍ତା ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ ହଳଦିଆ କଲର୍ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ ବହୁତଟେ ଅନା ହେଇଥିଲା, ଆଉ ସେଟା ଥୁଆ ହେଇଥିଲା ଯେ ସକାଳ ପାଇଲେ ଗୁରୁବାର ଦିନ ସେ ମାତା ଲକ୍ଷ୍ମୀଙ୍କର ମାନେ ସେ ଫୁଲମାନେ ପୂଜା କରାହେବା ବୋଲି। ହେଲେ ଦୁଃଖର ସହିତ ମୁଇଁ କହୁଛେ ଯେ ସେଦିନ ସେ ଯେନ୍ ସେ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ ଗୁଡ଼ାକ ସେଦିନ ମୋର ବାପାଙ୍କର ଜୀବନ ପଲେଇଯାଇଥିଲା, ଆଉ ସେ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ ଗୁଡ଼ାକ ମୋର ବାପାଙ୍କର ସହିତ ମଶାଣିକେ ଯାଇଥିଲା। ଦେଖୁନ୍ ଯେ ତାମାନେ କେନ୍ ଫୁଲର କେନ୍ ଫୁଲ କେନ୍ ଜାଗାକେ ଯିବା ସେ ଫୁଲର ବି ନିଜର ଜଣା ନାଇଥାଏ। ହେଲେ ଯେନ୍ ଫୁଲ ସୌଭାଗ୍ୟବଶତଃ ଭଗବାନଙ୍କର ମୂଳେ ଚଢ଼ସି ସେ ଫୁଲର କେତେ ବହୁତ ଭଲ ଭାଗ୍ୟ ଆଏ। ଇ ଫୁଲ ଯେନ୍ତା ସୌଭାଗ୍ୟବଶତଃ ଭଗବାନଙ୍କର ମୁଣ୍ଡେ ଚଢ଼ୁଛେ, ଆମେ ମନୁଷ୍ୟମାନେ ବି ଭଗବାନଙ୍କର ପ୍ରଚୁର ଭକ୍ତିଟି ହଜି ଯାଇକରି ନିଜକୁ ତାଙ୍କର ଚରଣସ୍ଥଳେ ସ୍ଥାନ ପାଇବାର ଯୋଗ୍ୟ ବନେଇଦେବା କଥା। ପାର୍କ ବୁଲାନେ କେ।